हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे एक नया टायर के बारे में। मेरा गाड़ी अभी ऑलमोस्ट 27,500 और 700 समथिंग, आई मीन अराउंड 28,000 का रनिंग हो चुका है गाड़ी का। और काफ़ी रनिंग हो चुका है। 28,000 27,700 के आसपास कुछ है, तो लगभग 28,000, तो काफ़ी सारा रनिंग हो चुका है। और अभी ये टाइम है कि टायर चेंज करना चाहिए, क्योंकि ये टायर में अभी जो फ़िलहाल मेरा जो स्टॉक टायर है MRF ज़ैपर, जो यामा की तरफ से आता है स्टॉक टायर, तो काफ़ी सारे पंक्चर्स हो चुके हैं। और आपको भी पता है कि काफ़ी सारी राइड्स हो चुकी थी इसके पहले। ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है टायर को। टायर का कंडीशन अभी भी बहुत अच्छा है, लेकिन पंक्चर्स बहुत हो चुके हैं टायर में, तो थोड़ा सा रिस्क ज़्यादा है अभी लॉन्ग राइड में। तो इसलिए मुझे टायर चेंज करना थोड़ा अभी ये टाइम पे ऐसा लग रहा है कि टायर चेंज करना चाहिए। तो चलो, अभी हम जाते हैं MRF के। मैंने एक्चुअली बहुत सारे वीडियोस देखे, काफ़ी सारे ग्रुप्स में भी मैंने इंक्वायरीज़ की कौन सा टायर अच्छा रहेगा सिटी राइड्स और लॉन्ग राइड्स के लिए। बट काफ़ी सारे मिक्स रिव्यूज़ आ चुके हैं, और वो सब रिव्यूज़ को लेके अभी मैं खुद इतना कंफ्यूज हो चुका हूँ कि कौन सा टायर लेना चाहिए। तो मैंने फाइनली ये सोचा है कि स्टॉक टायर तो मुझे नहीं लेना है, बिकॉज स्टॉक टायर का परफॉर्मेंस अच्छा है, नो डाउट, बिकॉज कंपनी ने वो सब सोच समझ के ही बनाया हुआ है। बट द थिंग इज़, मुझे एक ऐसा टायर चाहिए जो ऑफ रोडिंग के लिए भी थोड़ा सा हेल्पफुल हो, क्योंकि अभी ये जो टायर मैंने देखा है वो ऑफ रोडिंग के लिए नहीं है। मतलब ये MRF ज़ैपर को ग्रिप बहुत अच्छी है, तो इन वेट कंडीशन और ऑन प्लेन रोड ये अच्छा ग्रिप पकड़ लेता है। लेकिन थोड़ा ऑफ रोडिंग के लिए भी, मतलब ऐसा टायर हो जो 50% ऑफ रोडिंग और 50% हाईवे राइड्स के लिए फिजिबल हो, जो हमको उसका हेल्प हो सके। तो मैंने उस हिसाब से थोड़े से सर्चेस किए थे, ऑनलाइन सर्चेस किए थे, कुछ रिव्यूज़ भी देखे थे, काफ़ी सारी साइट्स पे भी कंपैरिजन देखा है कौन से टायर हम ले सकते हैं। तो आई थिंक मैं MRF के साथ में ही जाऊंगा फिर से, बिकॉज MRF में जो मैंने 3 वैरायटी देखी है, एक तो स्टॉक टायर है, बट स्टॉक टायर लिस्ट प्रायोरिटी पे रखा हुआ है, एक मेटेओर है और एक मैसेटर है। तो मैसेटर और मेटेओर में अभी थोड़ा सा कन्फ्यूजन है, बट एक्चुअल टायर तो हम लोग, मतलब अभी शोरूम में जाने के बाद में पता चलेगा कैसा है। तो चलो शोरूम में जाते हैं। चल मग निघू.
सो गाइज टायर फिटिंग हो चुका है और जैसे कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में कहा था, हम लोग MRF का जो MRF एक्सक्लूसिव शॉप को विज़िट करके आए हैं। और MRF का मैसेटर एंड मेटेओर, ये दो सेक्शन, ये जो वैरायटी हमने रखी थी हमारे विश लिस्ट में। तो मैंने जब पर्सनली जाके वहाँ पे देखा तो मुझे, जैसे मैंने कहा था कि मुझे 50% कैटेगराइजेशन वाला एक टायर चाहिए था, जो 50% ऑफ रोडिंग और 50% हाईवे राइड या ऑन रोडिंग के लिए यूज़फुल हो। तो वो सेंस में अगर देखा जाए तो मुझे मेटेओर अच्छा लगा। मेटेओर के टायर पे काफ़ी बड़ा ग्रिप्स है। जनरली ये टायर वाले जो है उसको बटन्स कहते हैं, तो बड़े बड़े बटन्स का डिज़ाइन है उसके ऊपर। सो यू विल बी एबल टू टेक योर बाइक ऑन ऑफ रोड ऑल्सो। तो ये टायर का प्राइस कुछ 3700 था। मेरे पास अभी बिल है, GST इंक्लूडिंग GST बिल, मतलब उसका जो टैक्स इनवॉइस होता है वो है। तो इसका प्राइस था 3700, बट वो बंदे के पास में फिटिंग करने के लिए उसके पास नोबडी वाज देयर। सो उसने मेरे को 100 का डिस्काउंट करके दे दिया और फिर मैंने लोकल मैकेनिक से उसका फिटिंग करवा के लिया है। दो इट वाज द मशीन फिट इनटू द रिम, बट वो लोकल मैकेनिक से मैंने करवा के लिया है। और अभी गाड़ी का परफॉर्मेंस मुझे चेक करना है। परफॉर्मेंस के लिए तो मैं मतलब एक दूसरा वीडियो अपलोड कर ही दूंगा कि इसका परफॉर्मेंस कैसा है। अभी कुछ ही दिनों में बारिश भी चालू हो जाएगा, तो आई डोंट थिंक ही विल बी एबल टू गो फॉर लॉन्ग राइड्स। बट ठीक है, फिर भी मतलब एक 400-500 किलोमीटर का भी अगर एक छोटा सा राइड कर लेते हैं तो भी उसका एक परफॉर्मेंस उसका समझ में आ जाएगा कि कितना सपोर्ट कर रहा है, मतलब कंपेयर टू दी स्टॉक टायर। तो लेट्स सी। अभी अगर आपको ये टायर अगर देखना है तो आप MRF के कोई भी एक्सक्लूसिव शॉप में जाके इसको चेक कर सकते हो। 140/70 और 17 सेक्शन का ये टायर है। आई डोंट नो विल बी एबल टू सी द इनवॉइस और नॉट, बट दीज आर द डिटेल्स। उसका फाइनल अमाउंट है 3600। और बस दैट्स इट फॉर टुडे। आई होप गाइज आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़।